बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये सकमाल गांव है शकरगढ़ के पास। इसमें ये चश्मा है जिससे खुद ब खुद ये पानी निकल रहा है। ये बेसिकली 200 फीट टरबाइन का बोर है जिससे खुद ब खुद पानी बड़े प्रेशर के साथ बाहर आ रहा है। और इसके आगे 4 इंच की डिलीवरी है जो वो पानी के अटैच करके रखते हैं। जब पानी की ज़रूरत होती है तो इसको उतार देते हैं, जब पानी की ज़्यादा मकदार में ज़रूरत होती है तो इसको साथ। ये पानी बहुत अच्छा और बड़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है। ये साथ में इंडियन बॉर्डर है बिल्कुल साइड में, और सामने जो इंडियन साइड है उसकी दूसरी तरफ ज़िला गुरदासपुर है। ये पाकिस्तानी पोस्ट भी आपको नज़र आएगी। पानी यहाँ इस गांव में तकरीबन 10-12 चश्मे इसी तरह के हैं, काफ़ी इसी तरह की हुआ है। जब पानी का प्रेशर ज़्यादा होता है कि इधर किसी बुजुर्ग की दुआ कि ये पानी खुद ब खुद दिल से निकलता है। ये इसको बंद करके रखते हैं ताकि वो ब्रेक